भाइयों क्या हाल है, कैसे हो, ठीक हो? अच्छा यार, ये ओले पड़े हैं आज इस्लामाबाद में। ये देखो हर शय वाइट वाइट हो गई है और ये बड़े ज़ोर के इधर पड़े हैं। और जहाँ जहाँ बारिश हो रही है कोशिश करो यार अपनी जान की हिफाजत करो, बाहर ना ही निकलो। बारिश आने से पहले इस्लामाबाद के अंदर तो ओले ही पड़ रहे हैं। ओले ने सैल चेक करो जी, ये हो गया जो टल ही गया। बारिश खलते हो 10 मिनट हो ही गए, सारे ओले ही ओले। ओए होए सारे है डैडी बड़े गिलास है रोटे। ये सड़कें नहीं हालत चेक करो।